कल्पना कीजिए कि आप किसी शांत जगह पर हैं और उस क्षेत्र में न तो वाहन की आवाज है, न कारखाने की आवाज और न ही किसी निर्माण स्थल की आवाज। आप पक्षियों, पौधों और बहती हवा की आवाज सुन रहे हैं, लेकिन अचानक आपको अजीब आवाज सुनाई देती है। यह ध्वनि इस प्रकार की है। इस ध्वनि को सुनने के बाद आप इस ध्वनि को डिकोड करने का प्रयास कर रहे हैं और ध्वनि के स्रोत तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ध्वनि की तीव्रता न तो बढ़ती है और न ही घटती है। आप परेशान हैं कि यह आवाज कहां से आ रही है। इस ध्वनि के नाम को हम कहते हैं और इस घटना को दुनिया भर में देखा जा सकता है। क्या ये आवाज वाकई अजीब है या ये आवाज किसी छुपी हुई एलियन कॉलोनी की है या कुछ और? इस ध्वनि के बारे में अधिक जानने के लिए बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखें। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। 7 जून 2021 को नासा ने बृहस्पति के चंद्रमा गैनीमेड से आने वाली अजीबोगरीब आवाज को रिकॉर्ड किया। यह ध्वनि विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में आ रही थी। नासा ने इस विद्युत चुंबकीय तरंगों को ध्वनि तरंगों में बदल दिया था। नासा को पता चलता है कि गैनीमेड का तापमान बहुत कम है, इसलिए महासागर जमे हुए हैं, लेकिन विशेषज्ञों का मानना है कि समुद्र में अलौकिक जीवन मौजूद है। जब हबल टेलीस्कोप बृहस्पति के चंद्रमा से होकर गुजरता है, टेलीस्कोप ऑक्सीजन, पानी, सामान्य दबाव और चुंबकीय क्षेत्र जैसे कई जीवन सहायक तत्वों की खोज करता है। क्या वास्तव में गैनीमेड पर एलियन का जीवन मौजूद है या ये केवल एक इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल है जो उपग्रह से आया है? इस संकेत को सुनने के बाद इस बारे में अपनी राय कमेंट करें। पृथ्वी की सबसे ऊंची प्राकृतिक ध्वनि। क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी की सबसे तेज प्राकृतिक ध्वनि क्या है? यदि आप नहीं जानते हैं तो चिंता न करें, मैं यहाँ आपको बताने के लिए बैठा हूँ। 27 अगस्त 1883 को इंडोनेशिया के द्वीप में स्थित क्राकाटो ज्वालामुखी फट गया। ज्वालामुखी विस्फोट की तीव्रता 320 डेसिबल थी, जो जेट विमान की ध्वनि से 10 गुना अधिक है। ये ध्वनि इतिहास में पृथ्वी पर दर्ज की गई सबसे तेज प्राकृतिक ध्वनि है। स्रोत से लेकर 64 किमी तक सभी लोगों के कान के पर्दे फट जाते हैं। हजारों लोगों के कान का पर्दा फट गया। 4800 किमी तक सुनाई दी धमाके की आवाज, जो कैनन फायर की तरह लगती है। बाहरी अंतरिक्ष से मदद। मई 1961 को 2 रेडियो ऑपरेटरों ने बाहरी अंतरिक्ष से महिलाओं के आने की अजीब आवाज का पता लगाया। महिलाएं मदद मांग रही हैं, लेकिन आज तक ऐसा कोई हादसा नहीं हुआ जहां महिलाएं मदद मांग रही हों। इस सिग्नल में महिलाएं कह रही हैं गर्म गर्म ऑक्सीजन, लेकिन इसका क्या मतलब है? इसका रहस्य आज तक नहीं सुलझा। नासा के वैज्ञानिक का कहना है कि इस सिग्नल का पता अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन से लगा है, लेकिन वास्तव में ये सच है या नासा हमसे कुछ छुपा रहा है? ये ध्वनि इस प्रकार की है। हम घटना कीजिए कि आप किसी शांत जगह पर हैं। अचानक आपको अजीब आवाज सुनाई दी। ध्वनि की तीव्रता कभी कम नहीं होती और नहीं बढ़ती है। आप सिग्नल के स्रोत तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप सिग्नल का स्रोत नहीं ढूंढ पा रहे हैं। ध्वनि इस प्रकार की होती है। यह घटना ज्यादातर कनाडा, न्यूजीलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका में देखी जा सकती है। एक विश्वविद्यालय के अध्ययन में 50 लोग शामिल होते हैं जो हम ध्वनि सुन सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि यह आवाज न कभी बदलती है और नहीं घटती है। एक व्यक्ति जॉन बताता है कि सुबह अचानक रहस्यमय आवाज शुरू हुई और उसने 52 किमी की यात्रा की, लेकिन आवाज बंद नहीं हुई। जानकारों का मानना है कि यह आवाज किसी मशीन की है जो किसी फैक्ट्री से आ रही है।
लेकिन बात यह है कि ध्वनि के स्रोत के पास कोई कारखाना नहीं है। लेकिन डॉक्टर द्वारा दिया गया एक और स्पष्टीकरण यह है कि ये एक शारीरिक बीमारी है, एक ऐसी स्थिति जिसमें लोगों को बजने या गुंजन की आवाज सुनाई देती है, वह है टिनिटस। 20% से 30% लोग इस ध्वनि को सुन सकते हैं। ये कान में दर्द, कान में सूजन, चोट और बहुत तेज आवाज के संपर्क में आने के कारण हो सकता है। ये अब तक डॉक्टरों द्वारा दी गई सबसे अच्छी व्याख्या है। आप इस घटना के बारे में क्या सोचते हैं? अपनी राय कमेंट करें।